तो यहाँ देख केते वर्षा ही गस्ट भी भांगी जाइए पूरा केते वर्षा ही देख यहाँ जुहा जय माँ सबले मैंने मान स्वागत कर मोर एन फ्लूट एंड ब्लॉग्स की तो जेनटा कि जानी यहाँ वर्षा मासे आउ वर्षा बहुत होची तो जेनटा कि जानी यहाँ वर्षा मासे आउ बाहर वर्षा बहुत रही आ मत जीवार से काम तो ठीक अच्छे जिमा रेनिकोट सारे अच्छे आ वर्षा बर्षी टे देखमा बाटे घाटे के पैन पुना जमा जमा ही केन आम पड़ा भी देखमा आउ जिमा पहले काम जीवार जरूरी है लाइन भी ना पड़ेगी रेनिकोट तो रेनिकोट पिंधिक जिमी क्या लगे सब बेले भी भल ना आउ मोबाइल भी से जेना गोटे वाटरप्रूफ कवर है सेटा भी लगे दी तो यहाँ एक्चुअली लाइट ना घरे लाइन भी ना बोले तो पति तो नहीं जले ये लगे फ्लैश लाइट तो मैंने ऑन करी मोबाइल वीडियो करते ठीक अच्छे पहला पिंधि पुना जमा है 6:30 उठोगे जीवु क्या जीवु वर्षा हो ठीक है तो देखो तो यहाँ रेनकोट पेनिकोट पिंधिक रेडी हो दिन आउ बहुत वर्षा होता राति भी तो यहाँ टिक कमी थे सका आउ लाइन भी नहीं थी राति सारा भी भल के शुई भी नहीं तो ठीक अच्छे देखमा बाहर आड़े वर्षा बस वर्षा टी कमी गला ना ठीक अच्छे तो यहाँ नलिया टी भी भरी वर्षा लगी आरे फाले यहाँ बिहारी पड़ा इे हाउसिंग बोर्ड आमर यहाँ हाउसिंग बोर्ड आमर पार्क केते वर्षा ही देख यहाँ आज वीडियो करनी ना तो यहाँ देख केते वर्षा ही गस्ट भी भांगी जाइए पूरा आम जिला स्कूल सामना थी बहुत जोर वर्षा होता है पूरा इनो भी डाल मैंने भांगी भांगी पड़ी गई एक्चुअली राति बने वर्षा होता ना यहाँ से क्या वर्षा कमी गई राति बहुत वर्षा होता बोले बहुत जगह गज गुजा पूरा नाली नूला पुका होता तो यहाँ तो देखल आम पड़ार बहुत जमी गई मुदीपड़ा छगाड़े भी जमी गई यहाँ तो कम है जदि आर वर्षा आसवे कि नहीं पूरा एतके अटा तक हो आसी पान यहाँ तो फिर भी पूरा आंठू तक थिला तो एंता हेसी आम पड़ार हालचाल आउ संबलपुर में एंता हालचाल वर्षार आउ सका अब छाणीगला मुहूर्त पैन उतरी गला ना आउर बढ़ीला बोधे और आम पड़ान जिते सब घर मानके भी पैन उबजीसी दिन थिला जे आम क्या हाड़े यहाँ पड़ा रोचु ना आम भी सारा जुगी जुगी राति चेती चेती रही जाऊँ हेन्ता तो गला राति हेन्ता भी चेती रही क्या लाइन ना आला 3:30 बजे आला फिर सका पलैगला पूरा बहुत हैरान मछड़ मैंने भी पूरा फुले दिले न ठीक अच्छे तुम आड़े हालचाल के वर्षार तो कमेंट्स रे बता लाइक कर शेयर कर सब्सक्राइब करवा ना भूल जुहार।